हाँ हाँ क्या स्थिति है वहाँ? हाँ, ऐसे ही ठीक है। अभी इससे पहले का शिफ्ट चल रहा है। अच्छा, आज पहले सेकंड शिफ्ट भी था आज? हाँ, दोनों शिफ्ट है। अच्छा, कोई किसी कैंडिडेट से बात हुआ वहाँ? नहीं, अभी तो निकला। अभी अंदर सब है। पहला शिफ्ट वाला कोई नहीं भेटाया? हाँ हाँ। ओह। पहला शिफ्ट वाला एक लड़का कह रहा था कि जो हाईलाइटर आता है ना उसमें। हाँ हाँ। हाँ, वो दे रहा है। हाईलाइटर दे रहा, और कुछ बताया स्पेशल? और कुछ तो नहीं बताया। पेन पेंसिल का यूज? तो वैसा कुछ तो नहीं बताया। सोशल डिस्टेंसिंग? हाँ सोशल डिस्टेंसिंग? हाँ, एक लाठी पे हैं हम लोग। मतलब वो नहीं, लाइन में लगे हुए हैं आप लोग? नहीं, मतलब अंदर में लोग डिस्टेंस है उतना? तो अभी लाइन लगे हुए नहीं थे, कहाँ से? अंदर में जो बैठा रहा है नहीं बताया? अभी कहाँ? ठीक है, चलिए, हाईलाइटर है इतना तो पता चला ना। हाँ हाँ। चलिए ठीक है, थैंक यू।